प्याज, जैसे प्याज लाल हो जाएगी तो ये है मटर आलू कीमे की रेसिपी। देखेंगे प्याज हो गई है लाल से। अब इसमें ये 1.5 पाव कीमा है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे अभी। इसको थोड़ा ना भूनना है। देखिए इसको तो लाल करना है, थोड़ी सी इसकी भुनाई करने से जो कच्चापन होता है ना फिर खाया नहीं जाता है। ये थोड़ा हो जाए, इसकी हीट खत्म हो जाए। ये मटर आलू कीमा इसको भूनने से ना इसकी हीट खत्म हो जाती है। अब ये देखें ये लहसुन अदरक जा रहा है इसमें ना। इजी रेसिपी है, रोज खा सकते हैं। ये है लाल मिर्ची 3 स्पून और ये हल्दी है, ये पिसा हुआ गरम मसाला है, ये अब ऐड कर देंगे इसमें। और ये नमक का प्यारा सा आ रहा है। हमें टमाटर इसमें ऐड कर देंगे। भुनाई पे रखेंगे, थोड़ा पानी डालेंगे, हल्का सा पानी डालेंगे इसको। अभी टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे ना, इसकी भुनाई करेंगे। अब देखेंगे इसमें स्टीम जमा हो गई है ना, ये देखेंगे ये अभी होगा सॉफ्ट। ये सॉफ्ट होंगे ना फिर इसकी भुनाई होगी। ये देखेंगे टमाटर की भुनाई सही से करनी होगी। ऐसे कर लें इसमें। ये मैच होंगे ना सही से, टमाटर भून जाएंगे, ये सही का अच्छा है। इसकी भुनाई सही चाहिए। कीमा आलू ये जल्दी बन जाता है, ये भी लग जाता है।
इसकी बुनाई ये सही से करनी, तब इसका ऑयल आ जाएगा ना, ये इसकी बुनाई हो जाएगी। ये देखिए अभी बस थोड़ा सा कच्चापन रह गया है इसका। जब इसकी बुनाई सही से हो जाएगी ना, टमाटर वमाटर सब भून जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे सही से। अभी ये देखिए नजर आ रहे हैं ना टमाटर, ये देखिए अब ये मटर हम डाल देंगे। अब आलू डाल देंगे हम ना। ये 4 आलू होंगे, इसके हमने छोटे छोटे स्लाइस कर दिए। अब आलू डाल के थोड़ा सा इसमें थोड़ा बहुत चक्कर डाल दें मिक्स करने के लिए। ये देखें हाई फ्लेम पे कर दें। हाँ अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। हमने पानी इसमें इतना ऐड किया है कि ये आलू इसमें गल जाए सही से। सही है, ये देखिए बस। अब हम इसकी आग मैंने थोड़ी कम कर दी है, हम अब इसको कवर कर देते हैं। कम हो रहा है, अब इसके अंदर जीरा डाल देंगे। ये बन रहा है वाइट वाले चावल कीमे आलू के साथ ना, जो हमने कीमा आलू बनाया ना उसके साथ ये वाइट वाले चावल। ये ऑयल गरम किया, अब इसके अंदर हमने जीरा डाला, अब चावल डाल देंगे। थोड़ा सा ये खुशबू आने लगी। 1 किलो के करीब ये चावल है, ये 1 किलो के करीब चावल है। ये हम इसमें डाल देंगे। ये पानी ऐड कर देंगे हम इसमें। एक किलो में ही देखते हैं पानी, बस ऐसे ही डिप हो जाए बस। खाने वाले टीस्पून 2। अब आप इसको कवर कर देंगे। अब जब इसमें बॉयल आएगा फिर इसको स्लो आंच पे दम पे दे देंगे। वो क्या हो गया?
मेरी वीडियो नहीं हो गया मोबाइल, इसी वजह से नहीं चलता। हैंग हो गया, मेरा साफ है, सारी हैंग हो गया, सारी वीडियो खराब। गरम जहाँ पे गरम है ना, गरम हो के भी ये सब कीमा बस वही वीडियो डालते हैं। लेकिन गाइस ये अभी बन चुका है, इसकी ग्रेवी भी रखनी है। सही, अब हमें चूल्हा बन गया है, अब ये धनिया डालेंगे इसके अंदर। अब हम ऑफ करेंगे। झटपट बनने, सिर्फ आधा घंटे में ये तैयार हो गई कीमा। ये मैं दूसरा और ये बने जो चावल चढ़ाए थे।